President of the Republic of South Africa have arrived. The President of India and the President of South Africa being received by the Honourable Prime Minister, Sri Narendra Modi. The Prime Minister introducing the Defence Minister, Srimati Nirmala Sitharaman, to the President of India and the State Guest, followed by the Minister of State for Defence, Dr. Subhash Bhamre, and the three service chiefs, the Chief of Army Staff, General Bipin Rawat, the Chief of Naval Staff, Admiral Sri Lamba, and the Chief of Air Staff, Air Chief Marshal General Sri Belawa, and the Defence Secretary, Sri Sanjay Mitra. We are indeed proud and privileged to have in our midst His Excellency Mr. Matamela Cyril Ramaphosa, the President of the Republic of South Africa and the Supreme Commander of the South African National Defence Force. His Excellency Cyril Ramaphosa is also the 13th President of the African National Congress and has been the last Chairman of the BRICS and the Southern African Development Community. He has received honorary doctorates from several universities and was also a visiting professor of law at Stanford University in the United States of America. Saluti Jazz, befittingly bedecked in aesthetic grandeur, backdrop the star of the jazz, looking truly gorgeous, the former surrender of the national color of an African. The President of India and the State Guest moving up the steps of the Saluti Jazz, escorted by the two ADCs, Major Arthur Kiran Devnath and Lieutenant Commander Veeraj Vashish. Following close behind them are the Prime Minister, the Defence Minister, the Minister of State for Defence and the three service chiefs. The 21-gun salute will be given by the Patrick 10 Media President, under command of Lieutenant Colonel C. Sandeep, Grand Commission Officer Sukhda Amit Singh, flag will be unfurled by Lieutenant Bhavesh Gulia of Indian Navy. Commandant President Polycarp, Colonel Bhumanda Dhiraj Chekhar for Sena Medal, will shortly give the word of command for the National Salute, which will be accompanied by the unfurling of the National Flag and the 21-gun salute. All ladies and gentlemen are requested to rise for the National Anthem and golden uniform are requested to salute. परम वीर चक्र वो बाना सिंह खड़ा है कौन वो उधर किनारे वाला इधर ये यादव है बीच में तो इधर ये तीनों परम वीर चक्र ये बना ली ये देखो लिखा नहीं ये तो किसान बीच में सर जनरल बिपिन रावत ना बीच में जनरल बिपिन रावत बीच में वो अशोक चक्र बीच में जनरल जनरल नहीं भाई ये चक्र ये दे भाई क्या बोले थे हाँ सब भाई एक ही कलर के एक ही वाइट है जैसे जैसे वो पहले फौज होती थी ना पहले जमाने में वो सेनापति और फौज होती थी सेनापति होते थे और फौज होती थी The nation will now confer awards to its soldiers for gallantry in the Ashok Chakra. Rajpath Nazir Ahmed Wani, Bar 2 Sena Medal, General Jammu Kashmir Light Infantry, 34th Battalion, Rashtriya Rifles, Marmoparam. वागी बर्फन देखो कैसे इसमें T90 भाई देखना है में गणतंत्र दिवस के अवसर पर दिल्ली के राजपथ पर आयोजित गणतंत्र दिवस छात्रों का लागू रूप से आपको एक आवाज सुनाने के लिए
नेतृत्व करते कैप्टन नवनीत एरिक और ब्रावो बूथ से मेजर प्रदीप बेनीवाल, मेजर जी थॉमस, सुबेदार बी जय कुमार, हवलदार नरेश कुमार, नायक मनीष सी एस, सिग्नलमैन दिलशेद सिंह, सिग्नलमैन राजेश शेखर, फरीद हुसैन, पंकज कुमार, संजय सुशील कुमार और राजेंद्र कुमार के साथ। देवी और सज्जनों, अभी आप देख रहे हैं गणतंत्र दिवस का सशक्त समारोह राजपथ पर। आज की परेड की खूबसूरती आपके उपस्थिति से जिस देशभक्त जज्बे के तहत आप यहाँ मौजूद है, और ये साउथ कोरिया से। अब एग्जाम तो हर लोग को कहते हैं दिखता है, और आकाश वो आकाश आ रहा है में सक्षम ये एक लक्ष्य भारत के लिए जो आकाश से भी ऊपर और क्षितिज के पार है। आकाश हथियार प्रणाली नेतृत्व कर रहे हैं 128 एयर डिफेंस रेजिमेंट के कैप्टन नितिन कुमार यादव और कैप्टन आर्यन गौतम। आकाश आकाश ये प्रणाली हमारे प्रधानमंत्री के विजन मेक इन इंडिया का जीवन उदाहरण है और इस वायु रक्षा को सही प्रणाली को स्वदेशी तौर पर विकसित किया है। आकाश ये आडियाडियो आकाश शत्रु जय पहला मार्चिंग दस्ता चौड़ी छाती चटक जा मद्रास रेजिमेंट का जोरदार तालियों से अभिनंदन और आप उसके पीछे आप देख सकते हैं सिख लाइट इन्फेंट्री महा रेजिमेंटल सेंटर और लद्दाख स्काउट्स के 67 बैंड वादकों का संयुक्त बैंड दस्ता। सुबेदार परविंदर सिंह, नायब सुबेदार दिगर सिंह और नायब सुबेदार विशन बहादुर।
रेजिमेंट को एक परमवीर चक्र, तीन अशोक चक्र, 10 महावीर चक्र, 11 कीर्ति चक्र, 11 वीर चक्र, 50 Jammu and Kashmir Life Infantry Medical Center, Bombay Junior Group Center, Kirti of Pahili Signal Training Center का संयुक्त दस्ता सुधरा मेजर अंग्रेज सिंह के नेतृत्व और ठीक उसी के पीछे गोरखा ब्रिगेड देवी और सज्जनों फर्स्ट गोरखा राइफल्स की पांचवी बटालियन के कैप्टन अभय शेराज सिंह संधू के नेतृत्व। यदि कोई व्यक्ति कहता है कि वह मरने से नहीं डरता तो या तो वो झूठ बोल रहा है या वो मूर्खा है। सैनिकों के लिए जोरदार तालियां। आदर्श है कांकर हनु बांडा मातु राम युद्ध घोष जय मा काली आयोग को खाली। और अब आपके सामने आकर्षक पोशाक पहना दस्ता सेना सेवा कोर का जिसका नेतृत्व कर रही है सेना सेवा कोर की 5-8 बटालियन की लेफ्टिनेंट भावना दस्तूरी। लेफ्टिनेंट जनरल एस के सेना भारतीय सेना की प्रथम
महिला माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाली मेजर सिप्रा मजूमदार। और ये है बैंड मास्टर चीफ पेटी ऑफिसर विंसेंट जॉनसन म्यूजिशियन द्वितीय क्लास के नेतृत्व में जय भारती की जोशीली धुन बजाता हुआ भारतीय नौसेना का विश्व विख्यात ब्रास बैंड। सब लेफ्टिनेंट रवलीन कौर तथा सब लेफ्टिनेंट सुशांत सदाशिव पाटिल प्लाटून कमांडरों और 144 युवा नौसैनिकों सहित समुद्री सीमा के कर्तव्यनिष्ठ रक्षक यानी नौसेना का मार्चिंग दस्ता। और आपके सामने नौसेना की झांकी, गौर से देखिए, भारतीय नौसेना राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए युद्ध तत्पर और भारतीय नौसेना की झांकी समक्ष आ रहे हैं जूनियर वारंट ऑफिसर अशोक कुमार के नेतृत्व में वायुसेना के 3 ड्रम मेजर और 72 बैंड वादकों का दस्ता एस्ट्रोनॉट की धुन बजाता हुआ शक्ति संघार और शक्ति संघार और संगीत का सशक्त संगम आपके समक्ष और ठीक उसी के पीछे वायुसेना का मार्चिंग दस्ता फ्लाइट लेफ्टिनेंट श्रीकांत शर्मा की अगुवाई में 144 जवान और 4 ऑफिसर शामिल 12x12 की फॉर्मेशन में मार्च कर रहे फ्लाइट लेफ्टिनेंट पंकज चौधरी फ्लाइंग ऑफिसर रागी चाप रामचंद्र फ्लाइंग ऑफिसर विकास यादव नेतृत्व अंतर्गत है जो शत्रु के वायु आरोपों और निर्देशित शस्त्रों के हमलों के विरुद्ध
अपने क्षेत्र में पैदल सेना की सुरक्षा के लिए विकसित की गई है। ये प्रणाली समर्पित रडार के सहयोग से संयुक्त धारणा के हिसाब से स्वचालित है और शत्रु से भिड़ने और दिशा निर्देशन में बहुत ही सक्षम है। इस प्रणाली में पारंपरिक और आधुनिकतम खतरों में न्यूनतम प्रतिक्रिया समय के साथ व्यापक अवरोधन आवरण एवं एम्बुलेंस का है, जिसके परिणाम स्वरूप एक बड़े संरक्षण फुटप्रिंट की कवरेज करता है। आदमी है भाई, किस तरह से अपने सर्वे समय के साथ गुजरती और अब अर्जुन कवचित रिकवरी और रिपेयर वाहन रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के द्वारा बनाया गया। दस्ते का नेतृत्व कर रहे हैं लेफ्टिनेंट कर्नल रवि कुमार एस। अर्जुन ARRB वाहन बहुमुखी कार्य जैसे घुमाने, खींचने, ढेलने और गिराने, काटने, पुनर्भरण, मरम्मत संबंधी कार्य करने में पूरी तरह से सक्षम। और ये है INA सेनानी यानी इंडियन नेशनल आर्मी के सेनानियों का दस्ता। इस दस्ते में श्री परमानंद, श्री लालती राम, श्री हीरा सिंह और श्री भागवत शामिल हैं। तालियां इन सभी के लिए। जय हिंद का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, वो आज तक गूंजता है और हर भारतीय के धमनियों में रक्त के प्रवाह को दुगुना करता है। असम राइफल्स का एक दस्ता देख रहे हैं। राजपथ पर मेजर खुशबू कंवर के नेतृत्व में असम राइफल्स के इतिहास में पहली बार महिला सैनिकों का दस्ता जोशीले कदमों से मार्च करता आगे बढ़ रहा है। जवानों ने आजादी से पहले और आजादी के बाद सभी युद्धों में सक्रिय भूमिका निभाई है। पहाड़ी नागरिकों के मित्रों के नाम से प्रसिद्ध इस दल के जवान कानून और व्यवस्था के संरक्षक एवं हमारी सीमाओं के प्रहरी हैं। कठार लेनी के रूप में गठित इस बल के 183 साल के इतिहास में असाधारण है।
बल को सामरिक बल घोषित किया गया और उसके बाद 1985 में इसको भारत सरकार का सशस्त्र बल घोषित कर दिया गया। माननीय राष्ट्रपति के द्वारा इन्हें कलर प्रदान किया गया था। इस बल ने अब तक 75